वालेकुम दोस्तों आज हम सीखेंगे फाइल या फोल्डर को कैसे डिलीट करते हैं एक नॉर्मल तरीका है जो उस तरीके से कभी डिलीट नहीं होगा वो फाइल जैसे मैं आपको सिंपल दिखा देता हूँ ये मेरे पास दो फाइल है यहाँ पे ए बी सी मैंने नाम दिया है इसको नॉर्मल हम डिलीट करेंगे तो ये डिलीट नहीं हो रहा कैंसिल करो दूसरा देख लो डिलीट नहीं हो रहा कोलनट फाइंड दिस आइटम इसका तरीका क्या है बहुत इजी है स्टेप बाय स्टेप फॉलो करो लेकिन अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया लाइक नहीं किया बिल का बटन दबाइए और कंटिन्यू रखिए स्टेप बाय स्टेप मैं आपको हर तरीका बताऊंगा क्या करना है सबसे पहले सर्च बार में जाइए सी एम डी करिए सी एम डी राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर क्लिक करने के बाद हमारे पास ये ओपन हो जाएगा अब यहाँ पे हमने टाइप क्या करना है हमारे पास फाइल कहाँ पड़े हुए हैं सब सबसे पहले हमने वो सर्च करना है फॉर एग्जाम्पल ये आ गया हम कंप्यूटर पे एक फोल्डर खोल के दिस कम पी सी सी में क्योंकि जो फाइल पड़े हुए हैं वो आपकी कौन सी जगह पे पड़े हुए आपने वही से निकालना है सी यूज़र मेरे कंप्यूटर का नाम है इबादल्ला तो मैं इबादल्ला में चला जाता हूँ और फाइल जो पड़े हुए वो डेस्कटॉप पे है तो ये डेस्कटॉप ओपन कर दिया अब यहाँ पे हमने क्या करना है हमने इसका जो एक्चुअल प्रोग्राम लिंक था वो हमने खोल दिया जैसे यहाँ से पी सी लो, लोकल डेस्क यूज़र इबातुल्ला एंड डेस्कटॉप डेस्कटॉप पे हमारे हमारे जो फाइल है वो पड़े हुए तो हमने यहाँ पे यह कंप्यूटर का जो साइन है ये क्लिक करना है ये हमारा लिंक हो गया इसको हम कॉपी पेस्ट करेंगे कहाँ करेंगे वो बताता हूँ मैं आप कंट्रोल सी कर दीजिए या राइट क्लिक करके कॉपी कर दीजिए अब चलते हैं हम यहाँ पे हमने सी एम डी फाइल खोला था यहाँ पे हम डिस्टॉप पे ये फाइल खोलेंगे अब यहाँ पे हमने क्या करना है सिंपल सी डी स्पेस और कंट्रोल वी जो हमने फाइल कॉपी किया था वो पेस्ट करेंगे पेस्ट हो गया ये डिस्कटॉप पे हम आ गए हमारे हमारे जो डिस्कटॉप पे हम फोल्डर पड़ेगा अब हम वहां पे जाएंगे और वहां पे अब हम सर्च करेंगे कैसे सर्च करेंगे फाइल का नाम ओके डी आई आर स्पेस एंटर अब हम यहाँ पे आ गए जो हमारे पास जितने भी डेस्कटॉप पे फाइल पड़े हुए उसके नाम अब हमने नाम क्या रखा हुआ है ए बी सी ए बी सी को हम सर्च करते हैं कहाँ पे है ए बी सी ये है ये ए बी सी अब ए बी सी का जो ये नाम है हम इसको कॉपी करते हैं कॉपी कैसे करेंगे आप एक तो एक तो कंट्रोल वी है सी कंट्रोल सी एक यहाँ से आप जो का में है ब्लैक यहाँ पे एडिट में आके कॉपी कर सकते हैं आप कॉपी करके सबसे नीचे आइए यहाँ पे एंटर करिए आर एम डी आई आर स्पेस स्लैश क्यू स्पेस स्लैश एस और सिंपल कंट्रोल वी और यहाँ पर आके आप यहाँ से भी एडिट में जाके पेस्ट कर सकते हैं पेस्ट और मैजिक देखिए करने के साथ ए बी सी फोल्डर गया अब जो दूसरा फोल्डर है नीचे हम इसको डिलीट करते हैं सेम प्रोसीजर है आर एम डी आई आर स्लैश क्यू स्पेस स्लैश एस Yes. अब इसका नाम कहाँ पे है ये जो फोल्डर है ये हम देखेंगे में scene, screen, ये है तो चलते हैं इसमें ये जो है इसको हम कॉपी पेस्ट करेंगे कॉपी और सिंपल से इधर आके डायरेक्ट पेस्ट कर दीजिए अब देखिए वन टू थ्री एंटर बूम गया फाइल ओके okay, अब एक तो ये तरीका हो गया अब हम इसको सेम प्रोसीजर है फॉर ऑल कहीं भी आपका है सिस्टम में फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपका उसमें है डाउनलोड में है तो यहाँ पे ये फाइल पड़े है सेम आप यहाँ पे जाके कंट्रोल सी में यूजर में इबादुल्ला और आपका यहाँ पे है डाउनलोड में ये यहाँ पे फाइल आ गया ये यह फाइल यहाँ पे है डिलीट फाइल ओके डिलीट फाइल है यही सेम सेम, सेम सिस्टम सेम कॉपी कर दीजिए और वहाँ पे पेस्ट कर दीजिए सेम है टू जेड सेम है वीडियो पसंद आ गया तो उम्मीद करते हैं सब्सक्राइब सबस्क्रा, कर दीजिए लाइक करना नहीं भूलिए और बेल का बटन दबाइए थैंक यू फॉर वॉचिंग